नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अनुष्का और आप देख रहे हैं न्यूज समाचार जनता की आवाज। आइए रुख करते हैं आज की खास खबरों की ओर। उत्तर प्रदेश के मैनपुरी के जिलाधिकारी ने ऊंची आवाज में बात करने पर एक महिला फरियादी और उसकी बेटी को जेल भेजने का हुक्म दे दिया है। तो आइए देखते हैं अब से दुबे की खास रिपोर्ट। महिला कलेक्टर ऑफिस के चक्कर लगाकर परेशान हो चुकी थी, लिहाजा उसने अपनी समस्या पर जोर दिया था। डीएम अंजनी सिंह को अपना पद, रसूख और अहंकार सवार हो गया। डीएम अंजनी कुमार सिंह को बेहद न गंवार गुजरा कि वो जिलाधीश और किसी समस्या को लेकर उनसे कोई फरियादी ऊंची आवाज में कैसे बात करेगा। विधवा महिला और उसकी बेटी को पुलिस पकड़ ले गई। संपूर्ण समाधान दिवस फरियादी के लिए जेल दिवस हो गया। मीडिया में ये मामला वायरल है, लेकिन जिलाधिकारी के खिलाफ सरकार ने अभी तक कोई एक्शन नहीं लिया है। तो आइए देखते हैं पूरी रिपोर्ट अभिषेक दुबे के साथ।